Hello friends, welcome to my channel RASMI Art and Craft. If you like my video then like, share and comment and subscribe my channel RASMI Art and Craft. यदि आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मेरे आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। प्लीज़ कमेंट करें कि आज का DIY आप सभी को कैसा लगा।
गया था। उसके बाद मैंने वार्निश किया तो ये फैलने लगा। तो ये टिप्स है कि आप मार्कर ना यूज़ करके एक्रेलिक कलर यूज़ करें।
Like my video, then like, share and comment, and don't forget to subscribe my channel RASMI Art and Craft. Thanks for watching.